गाइस ये कुआं देख रहे हो, ये कुआं क्या डुबाएगा मुझे, मैं तो पहले से उसके प्यार में डूब चुका हूँ। आता पडत अरे अजून एक आहे, अजून एक आहे। हे दाखव है देखो, और एक कैसे सो जाने का तो ये सो गए। आज हम जाने वाले आज अंगुल नहाने को भाई, इधर गांव में भाई बहुत, इधर गांव में पूरा का पूरा भाई लाइट नहीं है, कुछ नहीं है, ये वो, इसलिए भाई ब्लॉग नहीं छोड़ा है। मेरे को भाई स्ट्राइक भी पड़ी है 6-7 दिनों की, इसलिए आप क्या जाएंगे भाई, उसकी वजह से वीडियो नहीं छूट रहा था। अभी वीडियो छूटेगा हर रोज भाई, तुम्हारा भाई का वादा है भाई। तो जा रहे आज हम भाई, क्या बोलते आपला, नहाने को जा रहे इधर नदी में। हमारे इधर छोटी सी नदी है, बच्चों लोग नहीं है इधर, इसलिए, नहीं तो इधर भाई पूरा जंगल ही जंगल है। साथ में भाई 2 भाई लोग जा रहे मेरे, उधर नदी में नहाएंगे, खेकड़ा विकड़ा पकड़ेंगे। अब क्या इधर फुल जंगल में मंगल डायरेक्ट। अभी बच्चों लोग नहीं है, जब मेरे 2 भाई आने वाले तब डायरेक्ट ब्लॉग छोड़ूंगा। मतलब कैसा कि 2 डायरेक्ट वीर में, डायरेक्ट नानी में, डायरेक्ट पौने का ब्लॉग छोड़ूंगा। अब जा रहे उधर, चलो देखते क्या होता है आगे। गाइस तो कैसा चिक्कल चिक्कल हो गया इधर, पूरा का पूरा इधर, क्या बोलने का, पूरा का पूरा चिक्कल हो गया इधर। और एक देखो सामने भाई, इधर पौने का है पर अभी नहीं। अभी देखिए, ये भी अपनी उधर उस साइड पे वो ना आंबे का झाड़, वो भी अपना है। पर उधर भी एक वाड़ा है, उधर वीर है, क्या है, सब पूरा का पूरा ये हो गया। पहले मैं इधर पहुंचता था, इधर स्विमिंग करता था। अभी क्या है, बड़ा हो गया ना, सब कुछ बड़ा हो गया, मन भी अपना। और क्या काले को बहुत माज है। ये देखो 2 शूटर हमारी में के इधर आएंगे। वाड़ा है इधर, इधर वाड़ा है, रुको गाइस दिखाता हूँ और थोड़ी भाई। ये क्या इधर वाड़ा है, सिनेमैटिक शॉट शूट करता फिर आपको दिखाता। उधर से भी वैसे शूट किया है। अब क्या भाई, अब अपना वीर है नहीं क्या, इधर एक नदी है अपनी, मतलब नदी नहीं, अपना कुआं है उधर, अपना खुद का। उधर जाएंगे भाई, इधर जंगल में बहुत, ये अपना है क्या, अपना ही खेत है ये सब। इधर कुआं है, इधर बहन की चौथी अपना कुआं है भाई। इधर तुम देखो नहीं कि कुआं है अपना, चुताल के उड़ी। ये देखो गाइस, अपना कुआं है इधर। घर वाले बोल रहे बहनचोद पानी पी रहे, इसलिए नहीं पी रहा, इसलिए नहीं उड़ी डालने वाला मैं इधर, कूदने वाला नहीं है भाई इसमें, क्या बोलूँगा। अब डायरेक्ट कैसे अपना है भाई सब। बचपन में इधर ही तैरता था मैं, क्या बाल भी इधर कोई नहीं भाई। मेरा भाई आने वाला है उधर,
उसका कॉल आया था नहीं क्या, मामा का आपलं काका का लड़का है वो आएगा इधर, फिर क्या साथ में भाई साथ में पहुँचने जाएंगे, साथ में स्विमिंग को जाएंगे। देखो रुको पत्थर मार के दिखाता। तो गाइस अभी तक पत्थर मार के दिखा था आपको अपने ना भाई, कसं आहे पूल हवा कुछ विषय नहीं भाई। चलो अब डायरेक्ट नहा के दिखा। गाइस केकड़ा पकड़ेंगे गाइस। गाँव की जिंदगी बहुत अच्छी है अपनी शहर वाले से। भैंचर उधर पानी भी भैंचर 2-2 दिन में आते, इधर भाई पूरा का पूरा अपने कितने भी आंगू करो, कितने भी देर आंगू करो कुछ नहीं करने का। ज्यादा साबुन लगा ना नहीं कैसे पानी लेने का नहीं कैसे सो जाने का, ऐसे डायरेक्ट सो जाने का। आता पडत होतं भाई गाइस इधर नहा के भाई स्विमिंग करके भाई बोर हो गए हम। अब क्या बोलने का, अब डायरेक्ट जाते उधर कुएं में, डायरेक्ट कुएं में उड़ी। मजा आता है भाई इधर, भाई टेंशन ही नहीं है पानी का, मतलब भाई क्या बोलने का। देखो कितना बड़ा कुआं है, लेकिन कुछ नहीं जानता, बहुत डार्क हो गई। दिल से बोला मैंने, आपने कुछ गलत सुना, कुछ विषय नहीं। अब जाएंगे देखे इधर ही डायरेक्ट 2 मिनट की दूरी भी नहीं भैंचोद, 1-2 सेकंड में डायरेक्ट भाई नदी मतलब वीर में आ गए भाई कुएं में। क्या बोलेगा, आप जाएंगे उधर देखेंगे क्या है, कुछ क्या है, दगड़ पत्थर बित्तर डालेंगे। पहला बहुत दिनों बाद आए, मतलब कुछ भी निकल सकता है, सांप भी भेड़ की गांड में घुस जाएगा डायरेक्ट। वातावरण कसला इधर का, ये सब वातावरण हमारे इधर नहीं है रे भाई, पुणे में नहीं है। अरे चप्पलच तुटली, चप्पल। गाइस देखो कैसा आ गया फाइनली इधर। अब देख उड़ी बिड़ी मारेंगे, रुको। राहू दे, चल आपलं कर ना भाई। गाण तर फाटते भाई, काय बोलू, क्या बोला तूने? अरे पण तिथं काय बी असू शकतं, ते बे जे होईल ते होईल। टर्की आज माउंटेन ड्यू, टर्की आगे जीते। इधर जिसकी गांड फट रही है। खरंच जाऊ का, नाही खोटं खोटं जा।
गाइस कैंसिल। गाइस फाइनली इधर तो आ गए आप। एक वाड़ा है इधर, इधर इधर खेकड़े पकड़ेंगे और घर को जाएंगे। वो वाड़े से ज्यादा ये वाड़ा भारी है भाई। इधर देख कसला भारी। ये सीन भाई मेरे को बहुत अच्छा लगता है, ये वाला सीन। कल मैंने नहीं क्या गाइस इधर एक खेकड़ा देखा था। इधर गाइस इधर एक कल खेकड़ा देखा था मैंने, उसको देखेंगे अगर रहेगा तो उसका नसीब। हाँ ये इधर है। दिखा क्या सामने धरता ज्यादा ये सर। देखो भाई देखो। गाइस इसकी माँ इंतजार कर रही होगी, इसको छोड़ देंगे भाई। इसको नहीं लेके जाएंगे, इसको इधर ही छोड़ देंगे। पकड़ा और देखेंगे गाइस उधर। चलो इधर और एक खेकडा इकडे। काय बंद करो। कशाला बंद कर इकडं? इधर देखो अंदर का, इधर अंदर है अंदर। रुको दिखतर। उच्ची गायब हो गए जो अंदर के अंदर ही गायब हो गया। बहन के लौड़ा उसकी कुछ उसके खाने वाले थे क्या उसको? चलो अब उधर बंद। हाय भाई दिख रहा है। थम यार अजून एक आधे ही दाखव। देखो और एक गाइस माल दाखव और एक। माँ बेटे ये देखो गाइस माँ बेटी कैसे है भाई। इनकी फैमिली को ही पकड़ दिया बहन की चुप। भाई जान दो इसको जाने का मन कर रहा है भाई। जान दो गाइस, छोड़ दे, आजाद कर दे। आजाद केलेले पकडायला सुख
धरू शकतो ऐसे डायरेक्ट ऐसे करने ऐसे डायरेक्ट ऐसे धरने गए। ये देखो माँ की चुत इसकी भी और एक निकला। कसला आहे मा आदर चोत लावड्या झाटू कसलं आहे एवढं जाऊ हे मादर चौथा है खेकड़ा। देखो गाइस उसके पैर, उसका पैर टूट गया लौड़े का। मान दो छोड़ दो। चलो हम जाएंगे। गाइस आज के व्लॉग में इतना है भाई। अगर व्लॉग अच्छा लगे तो बेंचो सब्सक्राइब कर दो और लाइक ऐसे कमेंट। भाई चोदने के भाई आज से भाई हर रोज वीडियो आएंगे हर रोज। और हम ब्लॉग के गाइस ये कुआं देख रहे हो, ये कुआं क्या डुबाएगा मुझे? मैं तो पहले से उसके प्यार में डूब चुका हूँ।